उसी का थोड़ा कर्ज था, उसी का साथ देने के लिए गया था। समय कब निकला पता भी नहीं चला। आप साथ की बात करते हैं, जब देखो शराबियों का साथ निभाते रहते हैं। आपको पता भी है कितना दिन ऐसे गुजर गया, मैं कितना आपके साथ जीवन में झेलती रहूंगी। ए रानी की माँ, तुम नाराज क्यों हो? शादी